हम चल रहे हैं खलघाट में और ये दोनों बड़ पहाड़ी हैं। अरे वो बीच में गए पहाड़ उतरने लग रहे हैं। ये देखो भाई ठेले कति आराम आराम तो चल रहे हैं। यो है मऊ घाट MP। यो तो अब रोड चेंज कर दिया। पहले वाला जो डाउन था वो और भी डेंजर होया करता। अब यो थोड़ा बाईपास डाउन कम कराया है। यहाँ का बहुत खतरनाक रोड है भाई। पुराने वाले पर तो बहुत ज्यादा एक्सीडेंट हो यार थे, तो फिर भी बहुत फर्क पड़ गया। यो वन वे है, यो जान का है। आने वाला रास्ता वो पुराने वाला ही है, ऊपर जो चढ़ाई का है। बाकी भाई बहुत खतरनाक रास्ता, बहुत खतरनाक डाउन है। बहुत संभाल का गाड़ी उतारनी पड़ा है इस पर का। जय बाबा की।